बुंदेलखंड में दैनिक अश्वमेघ के विस्तार को लेकर ब्यूरो चीफ कुंवर साकेत सिंह राजावत ने विस्तृत प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि दैनिक अश्वमेघ अब केवल एक अखबार नहीं रह गया है, बल्कि ये जनता की सशक्त आवाज बन चुका है, जो लगातार उन मुद्दों को उठाता है जो सीधे आम जनजीवन से जुड़े होते हैं और जिन पर अक्सर मुख्यधारा में पर्याप्त ध्यान नहीं दिया जाता। उन्होंने कहा कि अश्वमेघ की सबसे बड़ी ताकत उसकी निर्भीक पत्रकारिता और जनहित के प्रति प्रतिबद्धता है। अखबार ने हमेशा उन विषयों को प्राथमिकता दी है जो समाज के हर वर्ग, किसान, युवा, मजदूर और आम नागरिक के जीवन को प्रभावित करते हैं। इसी सोच के साथ अब बुंदेलखंड में इसका विस्तार किया जा रहा है ताकि यहाँ के लोगों की समस्याएं और मुद्दे भी मजबूती के साथ सामने आ सके। साकेत सिंह राजावत ने आगे कहा कि अब दैनिक अश्वमेघ सिर्फ छतरपुर जिले तक सीमित नहीं रहेगा, बल्कि पूरे बुंदेलखंड क्षेत्र, चाहे वो मध्य प्रदेश का हिस्सा हो या उत्तर प्रदेश का, हर जिले में अपनी सक्रिय भूमिका निभाएगा। उन्होंने कहा कि बुंदेलखंड लंबे समय से विकास, पानी, रोजगार और बुनियादी सुविधाओं जैसी समस्याओं से जूझता रहा है। ऐसे में इन मुद्दों को प्रमुखता से उठाना उनकी प्राथमिकता होगी। उन्होंने भरोसा जताया है कि दैनिक अश्वमेघ क्षेत्र की आवाज बनकर न सिर्फ जनता की समस्याओं को उजागर करेगा, बल्कि उन्हें शासन और प्रशासन तक पहुंचाने का एक मजबूत माध्यम भी बनेगा। साथ ही उन्होंने कहा कि अखबार का उद्देश्य केवल खबरें प्रकाशित करना नहीं, बल्कि समाज में सकारात्मक बदलाव लाना है और बुंदेलखंड को नई दिशा देना है। मध्य प्रदेश में लगातार से दैनिक अश्वमेघ अपनी प्रगति पर है। मध्य प्रदेश के विभिन्न जिलों से दैनिक अश्वमेघ एक पकड़, एक पहचान बनाता जा रहा है। नवाचार की दुनिया में एक बड़ा कदम अश्वमेघ उठा रहा है और लगातार से इसी क्रम में मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र को भी अश्वमेघ ने जो है एक कहीं ना कहीं सहूलियत दी है और दैनिक अश्वमेघ का वहां पर विस्तार किया है। विस्तार एक ऐसे शख्स ने किया है जो बुंदेलखंड क्षेत्र को काफी गहराइयों से जानते हैं, बुंदेलखंड क्षेत्र में निवास करते हैं और बुंदेलखंड क्षेत्र को समझते हैं और वहां की पत्रकारिता पर एक बड़ा फोकस बनाते हुए आने वाले समय के लिए एक अहम बातों को कहीं ना कहीं अपने अंदर रखते हैं और वो जानते हैं कि अश्वमेघ के लिए कैसे आगे बढ़ाना है और बुंदेलखंड की क्षेत्र की जनता तक कैसे हर वो मुद्दा पहुंचाना है जो बेहद जरूरी है और सरकार तक वो बात कैसे रखनी है। हमारे साथ है साकेत सिंह जी। भाई, आपने बुंदेलखंड क्षेत्र के लिए दैनिक अश्वमेघ का संस्करण चालू किया है जी। बड़ी बात है और अश्वमेघ अगर जिस प्रकार से अगर बात करें तो मध्य प्रदेश में विस्तार कर रहा है जी। बुंदेलखंड के लिए आप क्या मानते हैं और क्या कैसी आपकी रूपरेखाएं हैं? जैसे कि जी पिछले कुछ महीनों में हमने चालू किया जो छतरपुर जिला का वाहन मैंने संभाला, जिसमें हम लोगों ने कई लोगों के कई वरिष्ठ पत्रकारों की नियुक्ति करी, जिसमें हमारे एक्सपीरियंस पत्रकार रहे। हमारा मुद्दा यही रहा था कि जब इस चैनल के माध्यम से हम इसको चालू करेंगे तो एक अच्छी पारदर्शिता के साथ एक अच्छा पत्रकारिता का स्वरूप सामने प्रकट हो, सबके सामने आए। तो इसीलिए हमने जब छतरपुर में ये सब चीज़ को चालू किया है, जिसमें कई ग्राम हैं, आसपास के ग्राम लुगासी, हरपालपुर, बड़े क्षेत्र हैं जो वहाँ पे हम लोगों ने नए पत्रकारों की नियुक्ति करी, एक्सपीरियंस पत्रकारों को नियुक्ति करी, जिससे एक अच्छा समाज को एक अच्छा पत्रकार अखबार की पूरी हो। इसी क्षेत्र में हम बढ़ते बढ़ते हम लोग का बड़ा अच्छा रुझान रहा, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला हमारे व्यूअर्स से। लोगों ने समझा इस पत्रिका को। सन 2009 से जैसे ही प्रकाशित हुई अपनी अश्वमेघ, फिर इसको दैनिक अश्वमेघ कर गया, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक दोनों में चलाया गया। रिस्पॉन्स देखते हुए हम लोगों ने छतरपुर के साथ विस्तार करते करते अब हम लोग महोबा यानी अखंड बुंदेलखंड को कवर कर रहे हैं, जिसमें झांसी, महोबा, ये बड़े क्षेत्र हैं, इनको भी हम लोग अपने नियुक्ति कर रहे हैं और वहाँ का पूरा न्यूज़ वगैरह अपडेट करते हैं। देखिए, जनहितैषी योजनाएं अगर कहें सरकार की, उनको भी दैनिक अश्वमेघ लगातार से प्रमुखता से दिखाता आया है। बात करें ग्राउंड जीरो पर जाकर युवाओं के लिए बात करना, अश्वमेघ पहले नंबर खड़ा होता है। अगर आप बात करें हम उन लोगों की सहायता जो आज तक नहीं पहुंच पाती है, प्रशासनिक कुछ अधिकारी जो उन पर दबाव डालते हैं, उनको भी दैनिक अश्वमेघ प्रमुखता से दिखा रहा है। बुंदेलखंड क्षेत्र में क्या ऐसा नवाचार आप लोग करने वाले हैं, क्या नया ऐसा मुकाम बनाने वाले हैं जो अश्वमेघ जन जन तक पहुंचे और उनकी आवाज बनकर उभरे और लोगों की कहीं ना कहीं मदद करे? जी, जैसे कि जी आपने बताया कि युवा, हम लोगों ने इसीलिए अपने जो पत्रकार रखे हैं जिनमें ऊर्जावान युवा शामिल हुए हैं,
हम लोग जो कवरेज होती हैं, जैसे बड़े शहर हुए, जैसे हमारे क्षेत्र में जिला छतरपुर हुआ है, ये जो बड़ी जगह हैं यहाँ पे जो कवरेज होती है वहाँ पे हम लोगों ने स्टाफ रखा है अपना, हमारे पत्रकार सक्रिय रहते हैं। मगर आपने जैसे बताया ग्रामीण क्षेत्र, तो ऐसे कई क्षेत्र हैं जो पिछड़े क्षेत्र हैं जहाँ पे विकास इतना नहीं है, जो अभी किसी न किसी माध्यम से सरकार कर रही है। हम वहाँ की समस्याएं लेके सरकार को अवगत करवाते हैं, जिसमें हम अपने क्षेत्र के विधायक हो गए, जिला अध्यक्ष हो गए, जो भी बड़े संबंधित नेताएं हैं और अधिकारी वर्ग हैं, उनके साथ हम लोग मिलते रहते हैं, तालमेल बनाए रहते हैं उनको। और जैसे जिले के जो छोटे छोटे आसपास के कस्बे गांव हैं जहां पे सही सहूलियत नहीं पहुंच पा रही है, हमारे पत्रकार वहां पहुंच के वो मुद्दे उठा के इन लोगों को देते हैं, जिससे काफी कई मुद्दे का समाधान हुआ है, और नहीं हुआ है तो वो चल रहे हैं। इससे बड़ा अच्छा एक वो पड़ रहा है अभी, तो इसलिए हमारा पेपर बड़ा फेमस भी हो रहा है इसी चीज। देखिए, पत्रकारिता का मैंने जब शुरुआत की है तो मुझे कहीं ऐसे दौर भी सामने देखने को मिले हैं कि कई दबाव आते हैं खबरों पर। अगर कोई खबर होती है किसी के विरोध में होती है, किसी विधायक की विरुद्ध बात करें हम, किसी सरपंच सेक्रेटरी की बात करें, ग्रामीण स्तर के पत्रकार की बात कर रहे हैं, तो उनके लिए कई बड़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ता, धमकियां सुननी पड़ती। असमिक उन पर कैसे अपना एक दबाव बनाकर चलेगा और किस प्रकार से एक ऐसा उभरता हुआ नाम बनेगा कि आने वाले समय में कहीं ना कहीं जनता के हित के लिए किसी से भी लड़ सके? सतीश जी, सबसे पहले जब हमने ये सब चालू किया, जब हमने पहला कदम रखा, हमारे क्लियर था, विजन क्लियर था एकदम कि हमें किसी दबाव में कार्य नहीं करना है। एक पत्रकारिता का सबसे बड़ा स्तंभ होता है सच्चाई। सच्ची खबर होनी चाहिए, वो अगर किसी के हित में हो या अहित में हो, हमें उससे नहीं रहता है। ये मूल मंत्र हमारा है, सच्चाई। जो खबर है उसको खबर की तरह ही बताई जाए, किसी व्यक्ति विशेष के लिए हम लोग करते नहीं है काम, और इसी मूल मंत्रों को लेके हम आगे बढ़ेंगे और सदैव। और उसमें क्या होता है कि अगर, और जो काम में मेरा तो एक मानना है कि अगर सच्ची चीज है तो आपको परेशान होना पड़े या ना होना पड़े, उससे फर्क नहीं पड़ता है, अंत में सब सही होता है। सच्चाई का सदरा भारी ही पड़ता है। बुंदेलखंड की बात करें तो बुंदेलखंड में तमाम जिले आते हैं, बुंदेलखंड की बात करें तो एमपी यूपी भी आता है। बिल्कुल जी। तो यूपी के लिए क्या अश्वमेध अब करने वाला है, क्योंकि बुंदेलखंड का जुम्मा अब उठाने वाले हैं, बुंदेलखंड संस्करण चालू करने वाले हैं जी। तो आप क्या ऐसा मानने वाले हैं कि जो है बुंदेलखंड के जो यूपी वाले जिले हैं उनको भी इसमें सहभागिता दी जाए और कहीं ना कहीं सक्रिय उसमें भूमिका निभाई जाए? जैसे कई जिले हैं, जैसे हमारे क्षेत्र बुंदेलखंड मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की सीमा पे है, और इसमें कुछ जिले यूपी के हैं, एमपी के हैं, तो कई इसी कार्य होते हैं जो जुड़े रहते हैं। हम यूपी में भी हम लोगों ने अपने पत्रकार नियुक्त करे हैं, और जो कार्यशैली जिस प्रयास से हम लोग मध्य प्रदेश में सक्रिय रहे हैं, उसी प्रकार से उत्तर प्रदेश और अखंड बुंदेलखंड में सक्रिय रहेंगे। कार्यशैली वही रहेगी, सच्चाई एवं अच्छी पत्रकारिता, जिसमें किसी प्रकार का हम लोग, जो अभी हमारा रहा है कि हम किसी प्रकार के एड और इन सब चीजों को अभी हम प्राथमिकता नहीं देते हैं। मेन अभी हमारा यही है कि इस तरीके से आगे बढ़ना है कि सबको इस हर घर दैनिक अश्वमेध को पहुंचाना है, भले वो उत्तर प्रदेश का हो चाहे मध्य प्रदेश का हो, तो सच्ची पत्रकारिता दिखानी है। इसी कार्यशैली पे हम उत्तर प्रदेश में भी बढ़ेंगे। उत्तर प्रदेश में जो है कहीं ना कहीं अखबार का जो है या यूं कहें डिजिटल चैनल का, दोनों का विस्तार अपन करने वाले हैं। एक बड़ी बात होती है अगर कोई संस्था अपनी जिम्मेदारियों को समझकर काम करे, उन लोगों तक जाने का काम करे जो जनहित योजनाएं हैं उनको दिखाने का काम करे, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा सवाल खड़ा होता है, लगातार कहीं ना कहीं एक बड़ा दबाव झेलना पड़ता है। उसको किस प्रकार से आप मोड़ेंगे? क्योंकि देखिए दोनों हमको लेके चलना पड़ेगा, क्योंकि एक पत्रकारिता अगर कहती है कि आपको सरकार का सरोकार भी दिखाना पड़ेगा और जनता की आवाज को भी उठाना पड़ेगा, उसको कैसे देखते हैं सागर जी आप? जी, हम उसी तरीके से जैसे मैंने बताया कि जो चीज सही है वो सरकार के हित में हो चाहे हित में हो, मेन तो जनता है ना, जनता ही सरकार को चुनती है, जनता ने ही अपन को चुना है कि उनकी आवाज उठा पाए। तो मैं इसी तरीके से आगे बढ़ना चाहूँगा कि जनता की जो आवाज़ है वो हर सरकार तक पहुँचे और उनका हित हो और उनके काम आए। इसी कार्यशैली से अपना आगे बढ़ेंगे। चलिए, आपको अग्रिम जो है शुभकामनाएं देने का उसमें वाकई में मध्य प्रदेश के तमाम ग्रामीण स्तरों पर पहुंचकर, तमाम जगहों पर पहुंचकर युवाओं की, बुजुर्गों की और जो असहाय व्यक्ति हैं उनकी सहायता करने में कहीं ना कहीं लगातार सामने आता रहता है। और असमेध का काम सिर्फ इतना है कि वो हर इंसान तक पहुंचे, जन जन की योजनाओं को उठाए और सरकार तक वो चीज पहुंचाए जो वाकई गरीब लोगों को जरूरत है। वाकई गरीब लोगों की जो जरूरतें हैं उनको दिखाने का उसमें लगातार काम करता है, क्योंकि देखा जाता है कि कई ऐसे मुद्दे होते हैं, कई ऐसी बातें होती हैं
जो दब जाती हैं, जो खबरों के शोर में नहीं आती हैं, लेकिन उन खबरों को उठाने का काम और जज्बा सिर्फ अश्वमेघ के पास है। मैं था सतीश, आप देख रहे थे दैनिक अश्वमेघ। कैमरामैन हर्षद साहू के साथ नमस्कार। देखिए, जनहितैषी योजनाएं अगर कहें सरकार की, उनको भी दैनिक अश्वमेघ लगातार से प्रमुखता से दिखाता आया है। बात करें ग्राउंड जीरो पर जाकर युवाओं के लिए बात करना, अश्वमेघ पहले नंबर खड़ा होता है। अगर आप बात करें हम उन लोगों की सहायता जो आज तक नहीं पहुंच पाती है, प्रशासनिक कुछ अधिकारी जो उन पर दबाव डालते हैं, उनको भी दैनिक अश्वमेघ प्रमुखता से दिखा रहा है। बुंदेलखंड क्षेत्र में क्या ऐसा नवाचार आप लोग करने वाले हैं, क्या नया ऐसा मुकाम बनाने वाले हैं जो अश्वमेघ जन जन तक पहुंचे और उनकी आवाज बनकर उभरे और लोगों की कहीं ना कहीं मदद करे? जी, जैसे कि रफीक जी आपने बताया कि युवा, हम लोगों ने इसीलिए अपने जो पत्रकार रखे हैं जिनमें ऊर्जावान युवा शामिल हुए हैं। हम लोग जो कवरेज होती हैं, जैसे बड़े शहर हुए, जैसे हमारे क्षेत्र में जिला छतरपुर हुआ है, ये जो बड़ी जगह हैं, यहाँ पे जो कवरेज होती है वहाँ पे हम लोगों ने स्टाफ रखा है अपना, हमारे पत्रकार सक्रिय रहते हैं। मगर आपने जैसे बताया ग्रामीण क्षेत्र, तो ऐसे कई क्षेत्र हैं जो पिछड़े क्षेत्र हैं, जहाँ पे विकास इतना नहीं है, जो अभी किसी न किसी माध्यम से सरकार कर रही है। हम वहाँ की समस्याएं लेके सरकार को अवगत करवाते हैं, जिसमें हम अपने क्षेत्र के विधायक हो गए, जिला अध्यक्ष हो गए, जो भी बड़े संबंधित नेताएं हैं और अधिकारी वर्ग हैं, उनके साथ हम लोग मिलते रहते हैं, तालमेल बनाए रहते हैं उनको। और जैसे जिले के जो छोटे छोटे आसपास के कस्बे गांव हैं जहां पे सही सहूलियत नहीं पहुंच पा रही है, हमारे पत्रकार वहां पहुंच के वो मुद्दे उठा के इन लोगों को देते हैं, जिससे काफी कई मुद्दे का समाधान हुआ है, और नहीं हुआ है तो वो चल रहे हैं। इससे बड़ा अच्छा एक वो पड़ रहा है अभी, तो इसलिए हमारा पेपर बड़ा फेमस भी हो रहा है इसी चीज। देखिए, पत्रकारिता का मैंने जब शुरुआत की है तो मुझे कहीं ऐसे दौर भी सामने देखने को मिले हैं कि कई दबाव आते हैं खबरों पर। अगर कोई खबर होती है किसी के विरोध में होती है, किसी विधायक की विरोध बात करें हम, किसी सरपंच सेक्रेटरी की बात करें, ग्रामीण स्तर के पत्रकार की बात कर रहे हैं, तो उनके लिए कई बड़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ता, धमकियां सुननी पड़ती। अश्वमेघ उन पर कैसे अपना एक दबाव बनाकर चलेगा और किस प्रकार से एक ऐसा उभरता हुआ नाम बनेगा कि आने वाले समय में कहीं ना कहीं जनता के हित के लिए किसी से भी लड़ सके? सतीश जी, सबसे पहले जब हमने ये सब चालू किया, जब हमने पहला कदम रखा, हमारे क्लियर था, विजन क्लियर था एकदम कि हमें किसी दबाव में कार्य नहीं करना है। एक पत्रकारिता का सबसे बड़ा स्तंभ होता है सच्चाई। सच्ची खबर होनी चाहिए, वो अगर किसी के हित में हो या अहित में हो, हमें उससे नहीं रहता है। ये मूल मंत्र हमारा है, सच्चाई। जो खबर है उसको खबर की तरह बताई जाए, किसी व्यक्ति विशेष के लिए हम लोग करते नहीं है काम, और इसी मूल मंत्रों को लेके हम आगे बढ़ेंगे और सदैव। और उसमें क्या होता है कि अगर, और जो काम में मेरा तो एक मानना है कि अगर सच्ची चीज है तो आपको परेशान होना पड़े या ना होना पड़े, उससे फर्क नहीं पड़ता है, अंत में सब सही होता है। सच्चाई का सदरा भारी ही पड़ता है। बुंदेलखंड की बात करें तो बुंदेलखंड में तमाम जिले आते हैं। बुंदेलखंड की बात करें तो एमपी यूपी भी आता है। बिल्कुल जी। तो यूपी के लिए क्या अश्वमेघ अब करने वाला है, क्योंकि बुंदेलखंड का जुम्मा अब उठाने वाले हैं, बुंदेलखंड संस्करण चालू करने वाले हैं जी। तो आप क्या ऐसा मानने वाले हैं कि जो है बुंदेलखंड के जो यूपी वाले जिले हैं उनको भी इसमें सहभागिता दी जाए और कहीं ना कहीं सक्रिय उसमें भूमिका? बिल्कुल, जैसे कई जिले हैं, जैसे हमारे क्षेत्र बुंदेलखंड मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की सीमा पे है, और इसमें कुछ जिले यूपी के हैं, एमपी के हैं, तो कई इसी कार्य होते हैं जो जुड़े रहते हैं। हम यूपी में भी हम लोगों ने अपने पत्रकार नियुक्त करे हैं, और जो कार्यशैली जिस प्रयास से हम लोग मध्य प्रदेश में सक्रिय रहे हैं, उसी प्रकार से उत्तर प्रदेश और खंड बुंदेलखंड में सक्रिय रहेंगे। कार्यशैली वही रहेगी, सच्चाई एवं अच्छी पत्रकारिता, जिसमें किसी प्रकार का हम लोग, जो अभी हमारा रहा है कि हम किसी प्रकार के एड और इन सब चीजों को अभी हम प्राथमिकता नहीं देते हैं। मेन अभी हमारा यही है कि इस तरीके से आगे बढ़ना है कि सबको इस हर घर दैनिक अश्वमेघ को पहुंचाना है, भले वो उत्तर प्रदेश का हो चाहे मध्य प्रदेश का हो, तो सच्ची पत्रकारिता दिखानी। इसी कार्यशैली पे हम उत्तर प्रदेश में भी बढ़े। उत्तर प्रदेश में जो है कहीं ना कहीं अखबार का जो है या यूं कहें डिजिटल चैनल का, दोनों का विस्तार अपन करने वाले हैं। एक बड़ी बात होती है अगर कोई संस्था अपनी जिम्मेदारियों को समझकर काम करे, उन लोगों तक जाने का काम करे जो जनहित योजनाएं हैं उनको दिखाने का काम करे, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा सवाल खड़ा होता है
लगातार कहीं ना कहीं एक बड़ा दबाव झेलना पड़ता है, उसको किस प्रकार से आप मोड़ेंगे? क्योंकि देखिए दोनों हमको लेके चलना पड़ेगा, क्योंकि एक पत्रकारिता अगर कहती है कि आपको सरकार का सरोकार भी दिखाना पड़ेगा और जनता की आवाज को भी उठाना पड़ेगा, उसको कैसे देखते हैं साकिब जी आप? जी, हम उसी तरीके से जैसे मैंने बताया कि जो चीज़ सही है वो सरकार के हित में हो चाहे हित में हो, मेन तो जनता है ना। जनता ही सरकार को चुनती है, जनता ने ही अपन को चुना है कि उनकी आवाज़ उठा पाएँ। तो मैं इसी तरीके से आगे बढ़ना चाहूँगा कि जनता की जो आवाज़ है वो हर सरकार तक पहुँचे और उनका हित हो और उनके काम आए। इसी कार्यशैली से अपना आगे बढ़ेंगे। चलिए, आपको अग्रिम जो है शुभकामनाएं दैनिक अश्वमेघ वाकई में मध्य प्रदेश के तमाम ग्रामीण स्तरों पर पहुंचकर, तमाम जगहों पर पहुंचकर युवाओं की, बुजुर्गों की और जो असहाय व्यक्ति हैं उनकी सहायता करने में कहीं ना कहीं लगातार सामने आता रहता है। और अश्वमेघ का काम सिर्फ इतना है कि वो हर इंसान तक पहुंचे, जन जन की योजनाओं को उठाए और सरकार तक वो चीज पहुंचाए जो वाकई गरीब लोगों को जरूरत है। वाकई गरीब लोगों की जो जरूरतें हैं उनको दिखाने का अश्वमेघ लगातार काम करता है, क्योंकि देखा जाता है कि कई ऐसे मुद्दे होते हैं, कई ऐसी बातें होती हैं जो दब जाती हैं, जो खबरों के शोर में नहीं आती हैं, लेकिन उन खबरों को उठाने का काम और जज्बा सिर्फ अश्वमेघ के पास है। मैं था सतीश, आप देख रहे थे दैनिक अश्वमेघ। कैमरामैन हर्षद साहू के साथ, नमस्कार।